प्रतापपुर तहसील के ग्राम खड़गवा में होगे चमत्कार। साक्षात प्रकट भगवान भोले शंकर। आप सबों जन लाजय जोहार। तो आवा वीडियो देखथन और शिव जी का दर्शन करथन। इतना चाहती हूँ कि अगर जो कोई इच्छा लेके यहाँ आता है उसकी इच्छा पूरा हो जाए, महादेव उसकी इच्छा पूरा करे। मैं भाई सुबह शाम अपना प्रणाम ही करूँगी। मैं उस जमाने की तो नहीं हूँ कि मतलब वो करते रहूँगी। मेरे को जो इच्छा लगेगा कि प्रभु मेरे को ये करना है मैं वही करूँगी। बाकी जिसको यहाँ भजन कीर्तन जो भी करना है वो करें। मेरे महादेव ये नहीं बोले हैं कि मैं मतलब यहाँ तुम इतना बड़ा मंदिर बना, तो मैं ये सारी चीजें तो अभी नहीं बोलूँगी। जो मेरे को अभी लगा है सिर्फ मैं उतना ही बोलूँगी। मैं सिर्फ इतना बोलती हूँ कि उनकी आशीर्वाद हो गया, वो मुझे मिल गया और मुझे कुछ नहीं चाहिए।